शहरों में स्वच्छ जल की आपूर्ति एवं सिवेज और शहरी परिवहन जैसी बुनियादी सेवाएं प्रदान करना इस परियोजना का उद्देश्य है शहर में रहने वाले मध्यम वर्ग के साथियों का जीवन आसान बनाने वाली इन नई सुविधाओं के लिए मैं आप सबको बहुत बहुत बधाई देता हूँ अमृत टू अभियान प्रधानमंत्री नरेंद्र जी मोदी के शहरों की जल सुरक्षा नीति के तहत अमृत योजना का जन्म हुआ है राज्य के 145 शहरों में 28,000 करोड़ रुपए से ज्यादा की 300 से ज्यादा परियोजनाओं को मंजूरी दी गई है इस अभियान के माध्यम से लगभग इकतालीस लाख घरों को नल कनेक्शन से स्वच्छ जल और अड़तीस लाख से ज्यादा घरों को मल निस्तारण की सुविधा प्रदान की जाएगी योजना के अंतर्गत भिमांडी निजाम को कल्याण नगर, उल्लासनगर सातारा, भद्रावती इन जगहों पर जल आपूर्ति प्रकल्पों का और सांगली जिले में मल निस्तारण प्रकल्प का निर्माण होगा इन सारी परियोजनाओं की कुल लागत लगभग 1200 करोड़ रुपयों तक है ऐसी योजनाओं के चलते भारत जैसे महान राष्ट्र के महाराष्ट्र में प्रगति की रफ्तार अपनी चोटी पर है मुख्यमंत्री एकनाथ जी शिंदे के नेतृत्व में उप मुख्यमंत्री देवेंद्र जी फडणवीस और उप मुख्यमंत्री अजीत पवार इस विकास की प्रक्रिया को निरंतर गति देने का प्रयास सफलतापूर्वक कर रहे हैं प्रधानमंत्री वाले, वाले, पटरी पर सामान बेचने वाले हमारे ये सब साथी सड़क विक्रेता आत्मनिर्भर बने इस हेतु हमारे प्रधानमंत्री सम्मानीय नरेंद्र मोदी जी द्वारा प्रधानमंत्री स्वनिधि योजना की शुरुआत की गयी इस योजना के माध्यम से दस हजार रुपयों तक एक माइक्रो क्रेडिट की सुविधा उपलब्ध कराई जा रही है ये योजना बिना कैरेंटियर लोन प्रदान करती है समय पर भुगतान करने वाले उपभोक्ताओं को योजना के दूसरे हिस्से में बीस हजार और तीसरे हिस्से में पचास हजार रूपयों तक की क्रेडिट सुविधा उपलब्ध होगी एक वर्ष के कार्यकाल के लिए स्ट्रीट वेंडर्स को सालाना सात फीसदी के दर से ब्याज सब्सिडी भी मिल सकती है ऐसी योजनाओं के माध्यम से अमृत दोन याच्या अंतर्गत केंद्र शासनाने आणि राज्य शासनाने जी स्कीम आपल्याला मंजूर केलेली आहे त्याच्यामध्ये टप्पा क्रमांक दोनमध्ये मध्ये आपण हे उदंचन केंद्र पंपिंग स्टेशन मोहिली हे शासनामार्फत महानगरपालिकेमार्फत पण उभारतो आहोत आणि हे काम नक्की वेळेमध्ये पूर्ण होईल आत्ता साधारण बावीस टक्के काम ऑलमोस्टली आपण त्याच्या प्रगतीपथावरती असणार आहोत ते आणि विहित मुदतीमध्ये करण्याच्या अनुषंगानेच आपण पूर्णपणे लिगल प्रोसेस पूर्ण करून त्याला गती देत आहोत त्याच्याबद्दलचं फंडिंग देखील आपल्याकडे आहे त्यामुळे ज्या प्रमाणावर शासनामार्फत आपण पाठपुरावा करण्यात येतो आहे आदरणीय आयुक्त मॅडम आणि आदरणीय लोकप्रतिनिधी महोदय बाबतीमध्ये आग्रही आहेत त्यामुळे हे नक्की काम विहित मुदतीमध्ये मित्र म्हणेन थोडंसं अगोदर पूर्ण होईल आपलं जेणेकरून लोकांना जास्तीत जास्त फायदा होऊ शकेल